चाहे कॉलेज जाओ, स्कूल जाओ या काम पे जाओ, बाहर तो निकल रहे हो ना, तो बाल तो फ्रीजी होंगे ही। 2 हफ्ते पहले तक मेरा भी हाल यही था, लेकिन अब ऐसा नहीं होता है। हाँ, सिर्फ एक चीज करती हूँ जिससे सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। गीले बालों पे हेयर प्योर का प्रोटीन हेयर स्पा मास्क लगा लेते। देख रहे हो मैंने कितना खत्म किया, बहुत लॉयल हूँ मैं इसकी खुशबू बहुत अच्छी और लॉन्ग लास्टिंग है, आपके बालों को और आपकी नाक को बिल्कुल परेशानी। इसे लगाने का तरीका बहुत ईजी है, बस थोड़ा सा इसे लेना है, अपने बालों पे लगाना है, 10 मिनट रखना और धो देना। अब आगे का काम आपको नहीं करना, ये खुद करे। हेयर वॉश करने के बाद आपके बाल इतनी स्मूथ और शाइनी लगेंगे, क्योंकि ये मास्क हेयर को डीप नरिश करता है एंड डैमेज्ड बॉन्ड रिपेयर करता है। आपको अगर स्ट्रॉन्ग, सॉफ्ट और हेल्दी बाल चाहिए तो आप खुद ट्राई करो। ट्रस्ट मी, घर पे ही स्पा वाली फील आ जाएगी।